जिसने पंजाबी चिकन अभी तक ट्राई नहीं किया उसने बहुत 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 बड़ी चीज मिस की। जी हाँ, मैं आज आपके लिए पंजाबी चिकन की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसका लुक तो आप देख सकते हैं, इसका टेस्ट भी बहुत औसम है। तो आप आज ही ट्राई कीजिए और मुझे अपना फीडबैक जरूर दीजिए। तो चलिए ज्यादा देर नहीं करते हैं, वेलकम टू माई किचन। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पास 500 ग्राम चिकन ले लिया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और इसे अब मैं यहाँ पास मैरिनेट करूंगी। तो फर्स्ट स्टेप है इस सारे रेसिपी का, सबसे पहले मैरिनेट करें। तो 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक और हाफ कप से थोड़ा कम मैंने यहाँ पास दही ऐड कर लिया है। तो इसे मैं अपने हाथ से मिक्स कर लूंगी इस तरह से और इसे कवर करके आधे घंटे के लिए मैं यूं ही छोड़ दूंगी। तो आप या बाहर रखिए या रेफ्रिजरेटर में रखें। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो फ्लेम पर मैंने यहाँ पास कढ़ाई रख दी है और उसमें अब मैं 3 से 4 टेबल स्पून ऑयल डाल दूंगी। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए हम इसमें सारे खड़े गरम मसाले डाल देंगे। तो खड़े गरम मसाले में मैंने लिया है 2 तेज पत्ता, 1 बड़ी इलायची, 4 छोटी इलायची, 1 से 2 इंच की दालचीनी, 3 लौंग और 1 टीस्पून जीरा। ये मैंने ले लिए हैं। तो इसे मैं ऑयल में डाल दूंगी। इसे हल्का सा फ्राई कर लें। जैसे इसका फ्लेवर ऑयल में आ जाए हम इसमें अब बारी बारी करके और सारे इंग्रेडिएंट ऐड कर लेंगे। तो मैंने नेक्स्ट यहाँ पास ऐड किया है 2 मीडियम साइज के प्याज, इसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है, 2 इंच के अदरक और 4 से 5 लहसुन की कलियां। तो अदरक को मैंने छोटे छोटे पीस में कट कर लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं। और इसे अब मैं 2 से 3 मिनट मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लूंगी। तब तक फ्राई करूंगी जब तक इसका रॉनेस ना जाए। और जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, इसका रॉनेस चला जाएगा, तब मैं इसमें एक बड़ी साइज के टमाटर को रफली चॉप्ड करके ऐड कर लूंगी। और जहाँ मैंने टमाटर ऐड किया वहाँ तो नमक ऐड होना ही है। तो मैंने यहाँ पर 1/4 टीस्पून नमक भी ऐड कर लिया है ताकि टमाटर कम टाइम में ही सॉफ्ट हो जाए। तो टमाटर, प्याज इन सबको मैं कवर कर दूंगी 2 मिनट के लिए। और उसके बाद 2 मिनट के बाद ओपन करके देखेंगे तो ये देखिए टमाटो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं और फ्राई भी साथ साथ हो चुके हैं। तो फ्लेम को यहाँ पे बंद कर दें और इसे अब आप ग्राइंडर जार में निकाल लें। तो इसे हम तब ग्राइंड करेंगे जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये रेसिपी आप जरूर ट्राई करके देखिए क्योंकि ये रेसिपी बनाने में भी इजी है और खाने में भी सुपर है ही। तो नेक्स्ट प्रोसेस में अब हम क्या करेंगे, सेम कढ़ाई में मैंने 1/4 कप ऑयल और ऐड कर लिया है उसमें। और ऑयल जैसे ही गर्म हो जाता है हम उसमें ओनियन टोमेटो के पेस्ट मैंने ग्राइंड किए थे उसे भी ऐड कर लेंगे। तो फटाफट इसे भी ऐड कर लें और इसे अच्छे से ऑयल के साथ मिक्स कर। इसके फ्लेवर्स तो बहुत अच्छे आ रहे हैं फ्रेंड्स। ओनियन टोमेटो और जितने भी गर्म मसाले थे जब मैंने इसको ग्राइंडर जार में पीस दिया तो इसके फ्लेवर तो बहुत ही अच्छे आ रहे हैं। तो मैं इसे यहाँ पर 2 से 3 मिनट मीडियम फ्लेम पर ऑयल के साथ फ्राई कर लूंगी इस तरह से। और इसके बाद मैं सारे सूखे मसाले भी ऐड कर लूंगी। तो मैंने यहाँ पर ज्यादा सूखे मसाले ज्यादा नहीं ऐड किए हैं। लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है 1 टीस्पून, धनिया पाउडर ऐड किया है 1 टीस्पून और जीरा पाउडर ऐड किया है हाफ टीस्पून। इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर ले। इसे मिक्स करने के बाद इसे 1 मिनट और पका ले मसालों के साथ। उसके बाद जो मैरिनेटेड चिकन थे हम इसमें ऐड कर लेंगे। मैंने इसमें सारे मैरिनेट चिकन ऐड कर लिए हैं और इसको ऐड करने के बाद अब मैं यहाँ पास इसे मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट फ्राई करूंगी यूं ही। तो बस ध्यान दें, इसे ध्यान से फ्राई करें, इसे बर्न ना होने दें। लो मीडियम फ्लेम कर अब इसे 10 मिनट तो जरूर रोस्ट करें इस तरह से। उसके बाद रोस्ट करने के बाद आप इसे 5 मिनट के लिए कवर कर दें लो फ्लेम पर। 5 मिनट के बाद ओपन करें। उसके बाद आप इसमें गरम मसाला ऐड कर लें। गरम मसाला ऐड करके आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप अपना नमक टेस्ट कर लीजिएगा तो आप उसके अकॉर्डिंग इसमें एक्स्ट्रा नमक ऐड कर सकते। इसमें मैंने टोटल 3/4 टीस्पून नमक ऐड किया है। तो इसे मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर क्या करेंगे 125 ml यानी कि हाफ कप पानी ऐड कर लेंगे। तो ये टोटली डिपेंड करता है हमारे ऊपर कि हमें कितनी ग्रेवी चाहिए। आप चाहे तो 250 ml पानी भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको ग्रेवी थोड़ी सी पतली चाहिए। बट मैंने यहाँ पर 125 ml पानी ऐड किया है। पानी ऐड कर दिए, उसे अच्छे से मिक्स कर दे
और कवर भी कर दें। तो मैंने यहाँ पर इसे कवर किया है 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर, ताकि हमारा चिकन अच्छे से गल जाए। आफ्टर 15 मिनट्स हम लीड हटा के देखेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमने लास्ट फाइनल टच दिया है कसूरी मेथी का। तो कसूरी मेथी को अच्छे से रोस्ट कर लें तवा पे, उसे अच्छे से क्रश करके इसमें ऐड कर लें। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इतने मजे का बन के रेडी हुआ है और देखने में भी बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही खुशबूदार है। तो इसे मैं अब सर्व कर लेती हूँ। जैसे मैंने सर्व कर लिया है और इसे आप रोटी के साथ खाइए, राइस के साथ खाइए, जैसे मन है आप वैसे खा सकते हैं। आपको किसी में भी ये टेस्ट बुरा नहीं लगेगा। तो आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक का बटन को ब्लू जरूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, आप तब तक अपना ध्यान रखिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट न्यू रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज ड्रॉप अ लाइक, कमेंट एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब।